सिरप से मौत का आंकड़ा बढ़ गया है। कफ सिरप से अब तक मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की मौत हो चुकी है। छिंदवाड़ा में सबसे ज्यादा 17 बच्चों की मौत हुई है। बैतूल और पांढुर्णा में भी 3 बच्चे कफ सिरप की वजह से अपनी जान गंवा चुके हैं। डिप्टी सीएम का कहना है कि ये दुर्भाग्यपूर्ण घटना है। तो मध्य प्रदेश के डिप्टी सीएम और स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल का कहना है कि दवा बनाने वाली कंपनी को नहीं बख्शा जाएगा। गिरफ्तारी के लिए छिंदवाड़ा से पुलिस रवाना हो गई है। तो सबसे ज्यादा छिंदवाड़ा में 17 मासूम बच्चों की मौत हुई है। बैतूल और पांढुर्णा में 3 बच्चों की मौत हो चुकी है और डिप्टी सीएम और स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने इस घटना को दुर्भाग्यपूर्ण बताया और कहा है कि दवा कंपनी को नहीं बख्शा जाएगा। गिरफ्तारी के लिए छिंदवाड़ा से पुलिस रवाना हो गई है। मौत का जो आंकड़ा है वो बढ़ता जा रहा है। मध्य प्रदेश में कफ सिरप की वजह से अब तक 20 बच्चों की मौत हो चुकी है। सबसे ज्यादा छिंदवाड़ा में बच्चों ने अपनी जान गंवाई है। 17 बच्चों की मौत छिंदवाड़ा में हुई है। इस मामले में लगातार बड़े खुलासे हो रहे हैं और इसके साथ साथ जहां जांच आगे बढ़ रही है तो दूसरी तरफ मासूमों की मौत के आंकड़े जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। ये 4 तस्वीरें अब तक इस मामले में क्या क्या हुआ है देखिए। बड़े खुलासे लगातार हो रहे हैं। गंदे पानी से बने सिरप का भी खुलासा हुआ है। इधर बैतूल में रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है और स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि दवा बनाने वाली कंपनी को बख्शा नहीं जाएगा और इसके साथ ही साथ मामले की जांच जारी है। बैतूल और पांढुर्णा में 3 बच्चों की मौत हो चुकी है। कुल आंकड़े की अगर बात करें तो मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की मौत हो चुकी है। दुर्भाग्यपूर्ण घटना में छिंदवाड़ा और पांढुर्णा और बैतूल में मिला के 20 मासूम बच्चों की मृत्यु हो चुकी है। सरकार बहुत सख्त है। ने कहा है कि बेहद दुर्भाग्यपूर्ण घटना बनाने वाली कंपनी है उसके ओनर को गिरफ्तार करने के लिए छिंदवाड़ा से पुलिस की टीम चेन्नई और कांचीपुरम पहुंच चुकी है और कड़ी से कड़ी कार्रवाई की। वो हड़ताल में न जाएं, वो अपना काम करें और 4 साल से कम बच्चों को कोई भी कफ सिरप न देने का जो एडवाइजरी भारत सरकार की है, ICMR की है, उसका पालन करें, ऐसा मैंने उनसे निवेदन किया। सर जो अभी और खबर छिंदवाड़ा से है। कफ सिरप को लेकर बड़े निर्देश दिए गए हैं। 2 और कफ सिरप को वापस मंगाने के निर्देश दिए गए हैं। स्टॉकिस्ट से सिरप को वापस मंगाने के निर्देश दिए गए हैं। 2 और कफ सिरप में गड़बड़ी पाई गई है। लगातार देखिए इस मामले को लेकर जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है कई बड़े खुलासे अब तक हो चुके हैं। आंकड़ा एक तरफ जहां बढ़ता जा रहा है तो वहीं अब बड़े निर्देश दिए गए हैं। 2 और कफ सिरप को वापस मंगाने के निर्देश दिए गए हैं। स्टॉकिस्ट से सिरप को वापस मंगाने के निर्देश दिए गए हैं क्योंकि 2 और कफ सिरप में गड़बड़ी उजागर हुई है। तो देखिए सालों से यही कफ सिरप बच्चों को दिए जा रहे थे और छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत के मामले में एक और बड़ी खबर है। कफ सिरप लिखने वाले डॉक्टर ने बड़ा कबूलनामा किया है। 1 महीने में 100 से ज्यादा बच्चों को सिरप लिखे गए। डॉक्टर प्रवीण सोनी का कहना है कि 10 सालों से ये सिरप बच्चों को दिया जा रहा था। गिरफ्तारी से पहले डॉक्टर प्रवीण सोनी ने बड़ा बयान दिया था। बच्चों की मौत के मामले में अब तक की सबसे बड़ी खबर है। कफ सिरप लिखने वाले डॉक्टर का बड़ा कबूलनामा सुनने को मिला है। डॉक्टर प्रवीण ने कहा है कि 1 महीने में 100 से ज्यादा बच्चों को सिरप लिखे। 10 सालों से बच्चों को यही सिरप दिया जा रहा था और गिरफ्तारी से पहले डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ये बड़ा बयान दिया। ये सिरप आपने कितने बच्चों को लिखा होगा अमूमन? मोर देन 500 यही सिरप लिखा है? सिर्फ लिखा, मतलब मोर देन 500 पूरे साल की बात कर रहा हूँ मैं। 1 महीने में तो नहीं लिखाए जाते। अभी इस महीने में कितने लोगों को लिखा है? ये कहना मुश्किल फिर है। भी एक अप्रोक्स कितने? मोर देन 100 तो होंगे। 100 बच्चों को ये सिरप लिखा जाता है? लिखा और इससे ज़्यादा भी हो सकते, कम भी हो सकते, पर ऐसा नहीं कि सभी को प्रॉब्लम आई होगी। ये कहना चाहते, कॉमन बात ये है कि एंटी कोल्ड सिरप तो पहले से भी लिखे जा रहे थे और अलग अलग तरह की कंपनियों के भी लिखे जाते हैं।
तो छिंदवाड़ा में कफ सिरप का कहर देखने को मिल रहा है। कलेक्टर मुख्यालय से गायब है। 2 दिन से भोपाल में कलेक्टर डटे हुए हैं और बिना कलेक्टर के जिला चल रहा है। बता दें, भोपाल में कलेक्टर कॉन्फ्रेंस चल रही है। हफ्ते भर पहले नए कलेक्टर बने हैं हरेंद्र नारायण। कफ सिरप को लेकर जांच जहां एक तरफ तेज हो रही है और छिंदवाड़ा में अगर बात की जाए तो सबसे ज्यादा बच्चों की मौत का आंकड़ा जो है वो छिंदवाड़ा में बढ़ रहा है। लेकिन ऐसे में कलेक्टर मुख्यालय से गायब है 2 दिन से, क्योंकि भोपाल में कलेक्टर डटे हुए हैं। बिना कलेक्टर के जिला चल रहा है। और देखिए, कफ सिरप से बच्चों की मौत पर सियासत भी गर्मा गई है। छिंदवाड़ा दौरे पर जा सकते हैं राहुल गांधी, पीड़ित परिजनों से मुलाकात कर सकते हैं। उमंग सिंगार ने इधर बड़ा आरोप भी लगाया है। कहा है कि मौत का आंकड़ा छिपाने की कोशिश की गई है, तो बच्चों की मौत को लेकर सियासत भी जोर पकड़ रही है। विपक्ष भी हमलावर है, जहां पर देखिए नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंगार जो है मध्य प्रदेश के नेता प्रतिपक्ष, उन्होंने भी बड़े आरोप लगाए। उन्होंने कहा है कि मौत के आंकड़े छिपाए जा रहे हैं। तो वहीं लोकसभा नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी छिंदवाड़ा का दौरा कर सकते हैं। सरकार आंकड़े छुपा रही है और जिस प्रकार से बच्चे, मुझे तो ये भी जानकारी मिली है कि वेंटिलेटर पे बच्चे हैं, तो सरकार आंकड़ों को छुपाने के खेल के अंदर एक एक दिन की घटना घटे, इस हिसाब से सरकार कहीं ना कहीं इस रणनीति पे काम कर रही है। हादसे लगातार हो रहे हैं, जांच लगातार चल रही है, मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ सियासत भी खूब हो रही है। दौरे को लेकर बयानबाजी जारी है, तो वहीं मौत के आंकड़े को छिपाने के आरोप भी मध्य प्रदेश कांग्रेस सरकार पर लगा रही है। साथ ही आपको बता दें, राहुल गांधी भी जल्द ही अब दौरा कर सकते हैं छिंदवाड़ा का। और हमारे साथ 2 सहयोगी जुड़ रहे हैं। भोपाल से शैलेंद्र भदौरिया और छिंदवाड़ा से राजेश करमेले जुड़ गए हैं। सबसे पहले शैलेंद्र, मैं आपका रुख करूंगी। मौत का आंकड़ा बढ़ रहा है लगातार इस मामले में खुलासे, लेकिन दूसरी तरफ सियासत भी जोर पकड़ रही है। बिल्कुल आपने ठीक कहा, जैसे जैसे मौत का आंकड़ा बढ़ता चला जा रहा है वैसे वैसे सियासत और भी गर्माती चली जा रही है। जिस तरीके से विपक्ष लगातार इस पूरे मामले को लेकर सरकार पर हमलावर है और सीधे तौर पर सरकार को लापरवाह बता रहा है और कहीं ना कहीं स्वास्थ्य महकमे पर सवाल खड़े कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ अगर मैं देखूं तो चाहे मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की बात हो, कुछ दिन पहले वो भी पहुंचे थे और आज डिप्टी सीएम जो स्वास्थ्य मंत्री भी हैं राजेंद्र शुक्ल, वो भी छिंदवाड़ा पहुंचे, तमाम अधिकारियों के साथ वो बैठक भी कर रहे हैं। लेकिन जिन अधिकारियों के साथ बैठक करना है, कलेक्टर की जिम्मेदारी होती है कि वो छिंदवाड़ा में मौजूद रहे, लेकिन वो भोपाल कलेक्टर कॉन्फ्रेंस जो चल रही है उसमें यहाँ पर बैठे हुए। और इसी तरह के कई गंभीर सवाल जो है वो विपक्ष उठा रहा है कि जब पहले बच्चे की मौत हुई थी तभी सरकार जो प्रशासन है वो क्यों नहीं जागा और सैंपलिंग क्यों नहीं की गई, और जब सैंपलिंग भी की गई तो काफी लंबे समय बाद जो है वो जांच रिपोर्ट आई। उसके पहले तमिलनाडु सरकार अपनी रिपोर्ट जो है वो पेश कर चुकी थी और सीधे तौर पर विपक्ष ये आरोप लगा रहा है कि मौत के आंकड़े छुपाने का काम किया जा रहा है। उनको बेहतर अस्पताल में भेजने की कार्रवाई सरकार को करनी चाहिए थी, लेकिन परिजन अपने पैसे से नागपुर उनको इलाज कराने लेकर गए और जब विपक्ष ने दबाव बनाया तब जाकर सरकार ने ये बात कही कि जो मृतक है उनके परिजनों को मुआवजा मिलेगा और जो अस्पताल में इलाज करा रहे हैं बच्चे, उनका खर्चा जो है वो सरकार उठाएगी। तो कई गंभीर आरोप जो है वो लगातार विपक्ष की तरफ से उठाए भी जा रहे हैं, क्योंकि सवाल उठना लाजमी है। क्योंकि जिस तरीके से स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने जिस तरीके से जब वो रीवा में थे उनसे जब ये पूछा गया था, उन्होंने कहा था कि अभी जो प्रथम दृष्टया जो जांच रिपोर्ट सामने आई है उसमें इस बात का खुलासा होता है कि कफ सिरप पीने से मौत नहीं हुई है। लेकिन तमिलनाडु सरकार ने जो जांच रिपोर्ट तैयार की उसमें उन्होंने माना कि डीईजी की मात्रा अधिक थी और उसी के चलते ये मौतें हुई हैं। तो ऐसे में उसके बाद मध्य प्रदेश का स्वास्थ्य विभाग जागा था और 4 अक्टूबर को जो है वो मध्य प्रदेश में सिरप बैन किया गया। तो सवाल कई तरह के उठ रहे हैं कि उस सिरप को जिसमें छिंदवाड़ा से पीने से बच्चों की मौत होती है, छिंदवाड़ा में बैन कर दिया जाता है, लेकिन बाकी प्रदेश में वो धड़ल्ले से बिकता रहता है। जिस तरीके से डॉक्टर खुद इस बात का खुलासा कर रहे हैं कि पिछले कई महीनों में उन्होंने 500 से अधिक बच्चों को ये सिरप प्रिस्क्राइब किया है। तो कई गंभीर सवाल खड़े होते हैं कि आखिर ये जो सिरप है इसमें डीईजी की मात्रा कैसे लगातार बढ़ी हुई आ रही थी, और ड्रग कंट्रोलर जिसका काम ये मध्य प्रदेश में होने वाली दवाइयों के कंटेंट को चेक करना होता है, उसने आखिर इसमें क्यों नहीं देखा और कैसे
कैसे ये जहरीली दवाई बच्चों के लिए काल बनती रही, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। बिल्कुल, जी। कई तरह के सवाल खड़े होते हैं शैलेंद्र, और देखना होगा ये जो जांच आगे बढ़ रही है, मेडिकल स्टोर्स पर जो टीम पहुंच रही है, इसमें कितनी तेजी लाई जाएगी। आप बने रहेगा। राजेश हमारे साथ छिंदवाड़ा से जुड़ गए। राजेश, आंकड़ा 20 पर पहुंच गया है पूरे प्रदेश का, लेकिन सबसे ज्यादा मामले छिंदवाड़ा से ही सामने आ रहे हैं। बिल्कुल, देखिए छिंदवाड़ा से आंकड़े बढ़ रहे हैं। जो नागपुर में एडमिट है बच्चे जो मेडिकल कॉलेज में, उनकी भी हालत खराब है। हालांकि डॉक्टर पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं उन्हें बचाया जा सके, लेकिन उनके परिजनों का आरोप है बच्चों के कि सुविधाएं बिल्कुल भी नहीं है। इसी वजह से बच्चों के इलाज में दिक्कतें आ रही है। आज राजेंद्र शुक्ल जो स्वास्थ्य मंत्री थे, वो उनके सामने सवाल खड़े हुए, लेकिन उन्होंने इस बात से इनकार किया कि उपचार में किसी तरह की कोताही हो रही है। इसके अलावा कलेक्टर की हम बात करें तो पिछले 1 हफ्ते से उन्होंने ज्वाइनिंग ली है। इसके बाद ज्वाइनिंग लेने के बाद लगातार मीटिंग का दौर चला और उसके बाद वो नहीं आए। रहा सवाल आरोपों का, आंकड़े छिपाने का, तो देखिए अभी 2 दिन पहले एक बच्चे की मौत हुई। छिंदवाड़ा शहर का बच्चा है, छिंदवाड़ा शहर के वार्ड नंबर 9 का बच्चा है। उसने रिपोर्ट अपनी प्रस्तुत की कलेक्ट्रेट में एसडीएम के सामने, लेकिन बावजूद इसके उसे नाम, मृतकों में नाम उसका दर्ज नहीं हुआ है। इस तरीके से हमने जब बातचीत की प्रशासनिक अधिकारियों से, तो उनका कहना है कि ये सारा मामला चिकित्सा विभाग जाएगा, डीन के पास जाएगा, उसके बाद वहां से जो रिपोर्ट आएगी तब तय होगा कि ये कैसे हुआ है। हालांकि उस बच्चे जी बिल्कुल राजेश, देखिए जांच चल रही है, कई तरह के आरोप लग रहे हैं, लेकिन अब देखना होगा कि जब जांच